বিদ্যালয়ে বোমাতঙ্ক। আর পর ভাগতে এই খবর আহি পড়ে যে দিল্লির কেবাখনো বিদ্যালয়ত 60খনৰো অধিক বিদ্যালয়ত বোমা স্থাপন করা হয়েছে। বোমারে উড়াই দিয়ার ভাবুকি আহে পড়ে। ইমেইল যোগে কোনো অচিনাক্ত দ্রুবিতয় এই সমূহ বিদ্যালয়লে প্রেরণ করে বার্তা। দ্বারকার ডিপিএস, দিল্লির ময়ু বিহারের মাদার মেরি স্কুলত বোমাতঙ্ক, চাণক্যপুরীর সংস্কৃতি স্কুলতো দ্রুবিতয় ইমেইল পঠিয়ায়। ভাবুকির পিছতে ইতিমধ্যে বিদ্যালয় চৌহদ খালি করে দিয়া হয়েছে। ইতিমধ্যে বিদ্যালয় সমূহত অর্ধ ছুটিও ঘোষণা করা হয়েছে। বিদ্যালয় সমূহত বোমা বিশেষজ্ঞ আর অগ্নি নির্বাপক বাহিনী উপস্থিত হয়। স্থাপিত বোমার সন্ধানত আরক্ষী অভিযান অব্যাহত রাখিছে। বিস্ফোরণের ভাবুকির পিছতে দিল্লিত আতঙ্কময় পরিবেশে বিরাজ করেছে। অবশ্যই এতিয়ালৈকে কোনো সন্দেহজনক সামগ্রী তাত উদ্ধার করা হওয়া নাই, কিন্তু তার বিপরীতে দিল্লিত অভাবনীয় যান জটর সৃষ্টি হয়েছে। এয়া দেখাইছো আমি, বোম স্কোয়াড উপস্থিত হয়েছে, লগতে তাত এনে ধরনের চাই থকা হয়েছে যে কোবাত বোম সংস্থাপন করা হয়েছে নাকি, স্নিফার ডগ লৈ অহা হৈছে। আৰু সমান্তৰালভাৱে এটা ভিজুৱেলস দেখুৱাইছো য'ত এনেধৰণে যাতায়াত ব্যাহত হৈ পৰিছে, যান জঁটৰ সৃষ্টি হৈছে। কাৰণ এখন দুখন নহয়, দিল্লীৰ 60ৰো অধিক বিদ্যালয় বোমাতংক। তাৰোপৰি ভাবুকি প্ৰদান কৰা হৈছে, ফোন কৰি ভাবুকি প্ৰদান কৰা হৈছে, মেইল কৰি দিয়া হৈছে, মেইল কৰি ভাবুকি প্ৰদান কৰা হৈছে। এয়া নতুন কথা নহয়, পুনৰ কৈছো যে দিল্লীত ইয়াৰ পূৰ্বেও একে পৰিৱেশৰ সৃষ্টি হৈছিলে। আমি এই মুহূৰ্তত যান জঁটৰ ভিজুৱেলছ দেখুৱাইছো যে এই খবৰ বিয়পি পৰাৰ লগে লগে যিহেতু যান জঁটৰ সৃষ্টি হৈছে, এক আতংকময় পৰিৱেশৰ সৃষ্টি হৈছে দিল্লীৰ সৰ্বত্ৰতে। কাৰণ এখন দুখন নহয়, পুনৰ কৈছো 60খনকৈ বিদ্যালয় য'ত ইতিমধ্যে অৰ্ধছুটি ঘোষণা কৰা হৈছে। অৱশ্যে পুৱাৰ ভাগৰে খবৰ আছিলে, গতিকে বিদ্যালয়সমূহত এতিয়ালৈকে হয়তো বহুখিনি শিক্ষাৰ্থী অহা নাছিলে, বাৰু যিয়ে নহওক সেয়া পাছৰ কথা। কিন্তু এই মুহূৰ্তৰ খবৰ হৈছে, এই খবৰ বিয়পি পৰাৰ পিছতে সমগ্ৰ দিল্লীতে এক আতংকময় পৰিৱেশে বিৰাজ কৰিবলৈ ল'লে, আৰু যাৰ ফলত এনেধৰণে যান জঁটৰ সৃষ্টি হৈছে। আৰু বহুতে হয়তো কথাখিনি বুজি পোৱা নাই যে প্ৰকৃততে দিল্লীত কি হৈছে, কিন্তু কথা হৈছে যে দিল্লীত বৰ্তমান এক অভাৱনীয় পৰিস্থিতিৰ সৃষ্টি হৈছে। কাৰণ বোমাৰ খবৰ ওলাইছে, বোমাতংকৰ খবৰ ওলাইছে, 60খনকৈ বিদ্যালয়ত বোমা সংস্থাপন কৰা হৈছে বুলি এই বাতৰি প্ৰকাশ পাইছে। কিন্তু এতিয়ালৈকে যিহেতু এই খবৰ আছিলে পুৱাৰ ভাগৰে, গতিকে এতিয়া 12 বাজি গ'ল, কিন্তু কোনো এখন বিদ্যালয়ত স্থাপিত বোমা উদ্ধাৰ কৰিব পৰা হোৱা নাই। অগ্নি নিৰ্বাপক বাহিনী, স্নিফাৰ ডগ, বম স্কোৱাড, আৰক্ষী, প্ৰশাসন সকলো মাথো ব্যস্ত হৈ পৰিছে এই 60খন বিদ্যালয়ত ক'ত বোমা সংস্থাপিত কৰা হৈছে। আমি এই মুহূৰ্তত আমাৰ সাংবাদিক, নেটৱৰ্কৰ সাংবাদিক শংকৰ আনন্দৰ এক প্ৰতিবেদন আগবঢ়াই লওঁ। राजधानी दिल्ली में आज सुबह में लोग काफ़ी परेशान हो गए, क्योंकि अचानक कई स्कूलों में ऐसी खबरें आई कि स्कूल में बम होने की जानकारी है। लिहाजा इस मामले की गंभीरता को देखते हुए तमाम स्कूलों में पुलिस बल पहुंचे, इसके साथ साथ बम निरोधक दस्ता और इसके साथ साथ तमाम सुरक्षा व्यवस्था के जो तमाम जो व्यवस्था की से संबंधित जो लोग हैं वो पहुँचे। यहाँ पर देखा जा सकता है, इस वक्त मैं साउथ दिल्ली स्थित एक स्कूल के बाहर हूँ और यहाँ पर पुलिस बल जो है वो पहुँचे हुए हैं और तमाम जो पेरेंट्स हैं वो पहुँच रहे हैं और इसके साथ साथ कुछ शिक्षक भी हमारे साथ में हैं। शिक्षक इसलिए स्कूल के बाहर खड़े हैं कि जो भी पेरेंट्स हैं उनको समझाएं, आराम से उनको बताएं कि आखिर छुट्टी आज क्यों हुई है, इसको समझते हैं। हमारे साथ में कुछ शिक्षक हैं। मैम, सबसे पहले आपका नाम मैं जानना चाहूँगा, तो क्या आपका नाम है और किस तरह से स्कूल प्रशासन को जानकारी मिली, तो आप लोगों ने किस तरह से इस मामले को हैंडल किया? लेकिन जैसे ही हमें थोड़ा बहुत पता चला, हमने अपनी क्लासेस को खाली करना शुरू किया। जैसे जैसे हमें इंस्ट्रक्शंस मिले, हमने स्कूल को खाली करना शुरू किया, पेरेंट्स को इन्फॉर्म किया और बड़ा शांतिपूर्वक तरीके से सारे बच्चों को पेरेंट्स के साथ सुरक्षापूर्वक घर पर जाने के बाद। काफ़ी पेरेंट्स आने के बाद यहाँ पे वो गुस्से में थे कि अचानक उनको बताया नहीं गया, अचानक हो गया। अच्छा, तो व्हाट्सएप के माध्यम से उनको बताया गया, लेकिन उनकी भी गलती नहीं है, कुछ लोग अपने ऑफिस के लिए निकल जाते हैं, कोई जॉब पे होता है, उनका बच्चा अगर स्कूल में तो परेशान होंगे ही ना, लेकिन बाद में वो सब समझ गए। निश्चित तौर पर काफ़ी यहाँ पे जो पूरे स्कूल में छुट्टी हो गई है सारे, तो समझा जा सकता है ये शिक्षक हैं, और भी शिक्षक हैं जो यहाँ पे बाहर में खड़े हैं और इसके साथ साथ अगर देखा जाए जो पुलिस के जवान जो हैं वो नज़र आ रहे हैं, कैब के जो ड्राइवर हैं वो नज़र आ रहे हैं, और जिस तरह से अगर देखा जाए कि जिस तरह से एक अफरा तफरी का माहौल हुआ और तकरीबन 11 स्कूलों में बॉम्ब की संबंधित जानकारियाँ जो हैं वो निकल के सामने आई, लिहाजा इन तमाम मामलों की गंभीरता को देखते हुए वो पेरेंट्स और उसके साथ साथ तमाम जो लोग हैं वो मौके पर पहुँचना शुरू हुए। हालांकि सबसे राहत वाली खबर कही जा सकती है कि तमाम स्कूलों से कहीं से भी कोई भी संदिग्ध सामान या बॉम्ब जैसी कोई सामान बरामद नहीं हुआ। अब दिल्ली पुलिस इस मामले की तफ्तीश करेगी कि क्या जो मेल भेजने वाला शख्स आखिर कौन है, क्या किसी ने शरारतपूर्ण या
कि कोई साजिश के तहत इस पूरे मेल को भेजा है, तो इन तमाम मामलों की गंभीरता को देखते हुए अब आने वाले दिनों में इस मामले की तफ्तीश का जिम्मा दिल्ली पुलिस की स्पेशल सेल को सौंपा जा सकता है। वीडियो जर्नलिस्ट प्रकाश गुप्ता के साथ शंकर आनंद, न्यूज 18 दिल्ली। আর যেহেতু তাত এতিয়ালেকে শঙ্কর আনন্দে কোয়া অনুসরি এই মুহূর্তলেকে তাত কোনো ধরনের আসলে বোমা পোয়া হওয়া নাই। গতি দিল্লি আরক্ষী তদন্ত আরম্ভ করব। বিদ্যালয় সমূহ যখন শিশু আসলে লওয়া হয়েছে। শঙ্কর আনন্দ আমার সঙ্গে লাইভের দ্বারা আমার সঙ্গে সংযুক্ত হয়েছে। আমি ওসলে শঙ্কর, আফরা তফরি মচি, সুবহ কি খবর থি, আর চারো তরফ জেসে কি তহলকা মচ গিয়া হো, ওহা পে হামনে ট্রাফিক জাম দেখি হুই হ্যা। आपने कहा कि अभी तक कोई जानकारी नहीं मिली है, कहीं भी कोई बॉम्ब नहीं मिली है, लेकिन ये खबर नई नहीं है शंकर। इससे पहले भी ऐसे ही कुछ खबर इस तरह से फैली हुई थी बहुत पहले, और पूरे दिल्ली पुलिस को एक तरह से आप देखा जाए तो व्यस्त कर देते हैं ऐसी खबरों से। निश्चित तौर पर देखिए, आज सुबह में जिस तरह से आज दिल्ली के कई स्कूलों में बम होने की जिस तरह से जानकारी मिली, और ये जो मैसेज है वो मैसेज निकलने के बाद अफरा तफरी का माहौल आ गया। लेकिन सबसे बड़ी बात है कि शुरुआती तौर पे पता चला कि तीन ही स्कूल में हैं, ऐसी जानकारी निकल के सामने आई थी। उसके बाद पता चला 5, फिर 7, फिर 8, फिर 11, और अब इस वक्त की एक महत्वपूर्ण अपडेट अपने तमाम दर्शकों को मैं देना चाहूँगा कि अब तक 97 ऐसे PCR कॉल्स हो चुके हैं, 97 PCR कॉल्स हो चुके हैं, जिसमें कि जानकारी दी गई है कि अलग अलग स्कूलों में बॉम्ब होने की जानकारी मिली थी। और ऐसे कैसे हो सकता है शंकर, जबकि आप देख सकते हैं कि एक दो नहीं 7:45 से यह खबर मची हुई थी, धूम मचाए रखे हुए थे ये खबर से, दिल्ली वाले चैन से नहीं रह पा रहे थे। अभी 12 बज चुके हैं और आप हमें अपडेट दे रहे हो कि 97 स्कूलों में इस तरह के कॉल्स आ रहे हैं, तो दिल्ली पुलिस अभी क्या कर रहे हैं इस मामले में और क्या कर रहे हैं? और अभी तक की जानकारी के मुताबिक मैं फिर से आपसे जानना चाहूंगी शंकर, अभी तक कोई खबर नहीं है कि किस स्कूल में बॉम्ब कहीं पर भी मिली हुई है या फिर कुछ? देखिए, एक महत्वपूर्ण मैं विजुअल्स दिखाना चाहूंगा। देखिए, बॉम्ब डिटेक्शन टीम इस वक्त में पहुंची हुई। देखिए, बॉम्ब डिटेक्शन टीम को देखा जा सकता है जो यहां पर इस इलाके में भी घूमती हुई नजर आ रही है, और बॉम्ब डिटेक्शन टीम अलग अलग स्कूलों में जो जहां जहां जाना होता है, या बॉम्ब डिटेक्शन टीम और इसके साथ साथ जो MCD की डॉग स्क्वाड की टीम है बकायदा वो भी। शंकर आप लाइव में जुड़े रहिए हमसे, शंकर लाइव में जुड़े रहिए हमसे, हम कुछ बाइट यहाँ पे सुनाना चाहेंगे कि क्या हुआ था। पुलिस के तरफ से भी कुछ है, हम उसको एक बार सुनाना चाहेंगे। जैसे ही इसकी खबर स्कूलों में आई है, इमीडिएटली पुलिस को इन्फॉर्म किया गया है स्कूल अथॉरिटीज ने, और दिल्ली पुलिस बहुत ही जल्दी वहाँ पर पहुँची और सारा कॉर्डन ऑफ कर दिया गया है। एरिया सर्च ऑपरेशंस चल रहे हैं, यहाँ पर डॉग स्क्वाड्स भी हैं, बॉम्ब डिस्पोजल यूनिट्स भी काम कर रही हैं, हर तरीके से हम मुस्तैद हैं। मुझे भी 7:30 बजे इसकी इन्फॉर्मेशन मिल गई थी, और इस वक्त मैंने पुलिस कमिश्नर साहब को ये कहा था कि आप पूरी फोर्स लगाकर इस पर ध्यान दें और कोई इंसिडेंट नहीं होनी चाहिए। मैं इस बात को दिल्ली की जनता को एश्योर करना चाहता हूँ कि दिल्ली पुलिस पूरी तरीके से मुस्तैद है, और हमारी कोशिश होगी कि हम किसी भी अप्रिय घटना को नहीं होने दें। दिल्ली पुलिस ने अभी पता कर लिया है कि ये मेल्स कहाँ से आ रहे हैं, जांच चल रही है। मैं इतना ही सिर्फ कहना चाहूँगा कि जो कल्प्रिट्स हैं उन बख्शे नहीं जाएंगे, उनको बहुत सख्त सजा मिलेगी, जिन्होंने भी दिल्ली में अमन चैन को तोड़ने की कोशिश की है। वो काफ़ी स्कूल्स में आज ये ईमेल आया है, और कल कुछ हॉस्पिटल्स में भी आया था, तो उस पर अलग से काम चल रहा है। बाकी जैसा अभी आपने देखा, LG साहब इस DAV स्कूल में आए थे मॉडल टाउन में, तो इस प्रकार काफ़ी स्कूल्स में कॉल आई है। हमारे ऑफिसर सब जगह मुस्तैदी से चेक कर रहे हैं, इवैक्यूएट भी कर रहे हैं, और थॉरो चेकिंग चल रही है। बॉम्ब डिस्पोजल स्क्वाड, PDT हैं, स्निफर डॉग्स हैं, फायर ब्रिगेड को भी स्टेशन किया हुआ है, तो किसी प्रकार का हम कोई चांस नहीं ले रहे हैं, पूरी तरह से उसको चेक करके और बच्चों की सेफ्टी को इंश्योर कर रहे हैं। दिल्ली के जैसे ईस्टर्न रेंज में ही करीब 15 स्कूल में आ चुकी थी, कुछ आपके यहाँ मेरे ख्याल 8 स्कूल इनके नॉर्थ वेस्ट में हैं, सेंट्रल में भी कुछ स्कूल्स हैं, मतलब पूरे दिल्ली में ही काफ़ी स्कूल्स हैं। तो मुझे लग रहा है हर डिस्ट्रिक्ट में ऑन एन एवरेज 5 to 10 स्कूल्स हैं, तो काफ़ी स्कूल्स में आ चुके हैं। इवन इफ इट इज अ हॉक्स कॉल, वी कैन नॉट टेक चांसेस,
तो हमें तो पूरी अपनी कार्रवाई करनी है, वो तो बाद में पता चलेगा कि क्या है, लेकिन जो भी कॉल आती है हम उसको सीरियसली लेते हैं। शंकर, बड़ी बात यह है शंकर कि कल अस्पतालों में भी फोन्स आए थे, आज स्कूलों में फोन्स आए हैं, मतलब किसी का टारगेट है, लेकिन टारगेट किसका हो सकता है? पूरे दिल्ली की चैन अब नहीं है। अभी आप हमने फिर से हम वो विजुअल दिखाएंगे कि ट्रैफिक जाम हो रही है, स्कूलों में अफरा तफरी मची हुई थी, अभी लोगों में चैन ही नहीं है। शंकर, किसकी टारगेट हो सकती है, क्या हो सकते हैं? देखिए, दिल्ली पुलिस की स्पेशल सेल की टीम अब इस मामले की आगे की पड़ताल करेगी और जल्द ही इस मामले को स्पेशल सेल को ट्रांसफर किया जाएगा। उसके बाद इस मामले में विस्तार से तफ्तीश होगी, क्या इस मामले में किसी की साजिश है या किसी ने जानबूझकर इस मामले को अंजाम दिया है। तो तकरीबन समझा जा सकता है कि 97 लोकेशन पर बम होने की जो जानकारी साझा की गई है, तो इस मामले में तमाम अलग अलग पॉइंट्स को खंगाला जा रहा है। हालांकि इस मामले में अभी जो जानकारी मिल रही है कि किसी एक ऐसे स्टूडेंट का नाम सामने आ रहा है, लेकिन अभी तक इस मामले में कंफर्मेशन नहीं दिया जा रहा है कि आखिर वो कौन शख्स है जिसने इस मेल को भेजा है। लेकिन जिस तरह से बम होने की जानकारी को साझा किया गया, दिल्ली के तकरीबन 97 लोकेशन में कहीं भी बम नहीं है शंकर अभी तक। देखिए, ये सबसे राहत की बात कही जा सकती है कि कहीं पे भी बम होने की जानकारी नहीं मिली है और कहीं से भी कोई भी संदिग्ध सामान किसी भी स्कूल से बरामद नहीं हुआ है, ये निश्चित तौर पे राहत की बात है। लेकिन मेल भेजने वाला शख्स कौन है? हाँ। आज सिर्फ स्कूल की बात नहीं करें, कल की अगर बात करें तो कल दिल्ली के एक बहुत बड़े जो चाइल्ड स्पेशलिस्ट हॉस्पिटल है वहाँ पर भी इस तरह का मामला देखने को मिला था और उसके बाद ये बातें निकल के सामने आई। शायद साजिश भी रच सकते हैं या फिर मजाक भी कर सकते हैं। जो भी हो, दिल्ली पुलिस इस मामले में कार्रवाई कर रही है। शंकर, आपको शुक्रिया। और यह आज दिल्ली बर्तमान जने धरना परिवेश सृष्टि सबिशेष सविस्तारे अपना।